नमस्कार दोस्तों। आइए जानते हैं हिचकी के घरेलू इलाज के बारे में। हिचकी कैसे होती है? हमारे शरीर में फ्रैंक स्नायु होता है। जब उसमें उत्तेजना पैदा होती है तो डिफ्राम नामक पेशी सुंगड़ती है। इसकी वजह से हिचकी आने लगती है। जब स्नायु खिंचाव पैदा होता है उस समय अगर हमारा मैदा तेज मसाले वाली चीज़ों को नहीं पचा पाता तो हवा ऊपर की ओर उठती है जो हिचकी की शक्ल धारण कर लेती है। आइए अब जानते हैं हिचकी के घरेलू उपचार के बारे में। घरेलू रामबाण इलाज इसके लिए अति महत्वपूर्ण है। सबसे पहले थोड़े से घी में पिसा हुआ सेंधा नमक मिला लें। इसे बार बार सूंघने से हिचकी की बीमारी चले जाती है। दूसरा, नारियल का पानी गर्म करने से हिचकी खत्म हो जाती है। तीसरा, आधा चम्मच अदरक का रस में शहद मिलाकर चाटने से भी रोगी को काफ़ी लाभ होता है। चौथा, मोर के 2 पंख आग में जला लें। इसमें से 2 रत्ती राख को शहद में मिलाकर चाटें। पुरानी से पुरानी हिचकी भी मिनटों में ख़त्म हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।